अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब। हम लोग आज है जवान कैटल फार्म में। ये वाला यहाँ के गाय हैं। यहाँ एक भुंडी जानवर है, माशाल्लाह अच्छा है। शॉर्ट हाइट लेकिन अच्छा है। ये है सब बच्चा यहाँ का, एक से एक माल है। भाई देखिए, ज़बरदस्त ज़बरदस्त चीज़ है। एक और ज़बरदस्त माल है, ह्यूज साइज है, ह्यूज साइज। एक और भरा भरा भुंडी पूरा बैठा हुआ है। और ये वाला देखिए बिक चुका है, ब्लू रिबन है यहाँ। और बाकी सारा माल बैठा हुआ है, कुछ खड़ा भी है। देखिए वो देखिए उधर एक और नायाब चीज़, ये वाइट वाला बहुत अच्छा लगा। ये सब माल देख लीजिए, सब एक से एक माल है। ये जवान कैटल फार्म के पास में एक और कैटल फार्म है, केजीएन कैटल फार्म, वहाँ है हम। ये कुछ है यहाँ का गाय। ये रहा है वो हासा। ये रहा केजीएन में कांकरेज। ये देखिए गाय की सलामी देखिए, पूरा मेरा हाथ जैसा है। ये तो मेरा पूरा हाथ का पास ही आ जा रहा है। मेरे को डर लग रहा है, छोटा थोड़ा जगह है ना, हमको कहीं से मार ना दे। ये रहा प्रिंटेड, माशाल्लाह। एक वो गाय निकाल रहे हैं हम, देखिए बड़ा सलामी वाला। माशाल्लाह माशाल्लाह, हाइट थोड़ा कम है। बस अभी आए हम लोग जवान कैटल फार्म से, उसके पास केजीएन भी था, दोनों कैटल फार्म एक साथ था। अभी हम लोग वहाँ से आ गए। दाम थोड़ा ज़्यादा बोल रहा था गाय का, लेकिन ठीक था। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।